जी कोई सफाई कर्मचारी इस समय दिखाई नहीं दे रहा। दोस्तों ट्रेनों के बारे में बता दूँ, ट्रेनें आज भी लेट है। श्री शक्ति आज करीब 6 से 7 घंटे की देर से चल रही है। ज़बरदस्त भीड़ चल रही है मेरे। अभी भी अंबार लगे हुए हैं जी। चौक के दृश्य दिखा रहा हूँ। कूड़े की स्थिति वैसी की वैसी है। अभी कूड़ा साइड में कर दिया, अभी कूड़े का अंबार लगे हुए हैं। देखो कूड़ा जलाया लोगों, पूरा गटर बंद कर दिया, नाला पूरा भर दिया गंदगी से इन्होंने, कूड़ा ही कूड़ा हर तरफ। तो दोस्तों देखो पीछे पहाड़ी के पीछे अभी सुप्रभात। आज है तारीख 6 जून 2006। तापमान लगभग 23 डिग्री करीब बना हुआ है। शानदार मौसम है, लेकिन दिन में आज गर्मी रहेगी। तो दोस्तों सर्वप्रथम दर्शन प्राप्त करें श्री माता वैष्णो देवी के पवित्र त्रिकुटा पर्वत के, जहाँ पर माँ वैष्णो देवी तीनों माँ देवियों के साथ पिंडी स्वरूप में विराजमान है। अब आपको कराते हैं उसी पवित्र पावन दरबार के दर्शन। जय माता दी। तो दोस्तों अभी आप घर बैठे दर्शन प्राप्त कर पा रहे हो श्री माता वैष्णो देवी के पवित्र पावन दरबार के, जहां पिंडी स्वरूप में माता महालक्ष्मी, माता माँ सरस्वती, साथ ही साथ माता माँ काली के दर्शन कर पा रहे हैं। सामने के प्लेटफॉर्म के हमेशा की तरह आज भी फूलों की सुंदर से सजावट की गई है। साथ ही साथ आप देख पा रहे हैं प्राचीन गुफा में जलने वाली अखंड ज्योति को, जो श्री माता वैष्णो देवी के दरबार में हमेशा इसी तरह प्रज्वलित रहती है। ये था आज का महत्वपूर्ण श्रृंगार। अब चलते हैं सीधा कटरा, शुरू करते हैं आज के अपने महत्वपूर्ण वीडियो अपडेट को। जय माता दी। जय माता की दोस्तों, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। आज है तारीख 6 जून 2026 और माता रानी की पावन पवित्र नगरी कटरा से मैं आपको आज का अपडेट देने के लिए फिर से हाजिर हूँ। चलते हैं चौक की तरफ और बात करेंगे किस तरह से यात्री संख्या है। ट्रेनों के बारे में भी बात करेंगे, ट्रेनें आज भी कुछ लेट चल रही हैं, उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी देंगे। उसके बाद आगे का जो अपडेट है वो तो देंगे। चलते हैं चौक की तरफ, वहाँ से शुरू करते हैं आज के अपने वीडियो को। जय माता दी। दोस्तों सुबह मौसम साफ़ है, थोड़ी देर में सूर्य देवता भी निकल आएंगे। अभी आपको दिखाता हूँ अभी, और साथ ही साथ तापमान लगभग 23 डिग्री करीब बना हुआ है। शानदार मौसम है, लेकिन दिन में आज गर्मी रहेगी और दोपहर के बाद कुछ थोड़ी बहुत बादलों की आवाजाही देखने को मिलेगी। उसके बारे में भी बात करते हैं आगे चल के, ठीक है जी। तो दोस्तों देखो पीछे पहाड़ी के पीछे अभी सूर्य देवता उदय होने वाले हैं। ये त्रिकुटा की जो पहाड़ी है ना वो यहाँ से आरम्भ होती है, देखो, और सीधा त्रिकुटा पर्वत, सुंदर सा नज़ारा। चलते हैं आगे। दोस्तों ट्रेनों के बारे में बता दूँ, ट्रेनें आज भी लेट हैं और हेमकुंड भी लगभग 2 घंटे देर से पहुंच रही है, डेढ़ से 2 घंटे। और श्री शक्ति वगैरह ट्रेनें भी, जो महत्वपूर्ण ट्रेन है श्री शक्ति जो सबसे पहले पहुंचती है, वो दोपहर को 12:30 पहुँचेगी जी। अभी लुधियाना ही पहुँची हुई है वो, ठीक है जी। और काफ़ी ट्रेनें और भी लेट है उस चक्कर में। मेन जो कारण यह है करनाल के पास कोई मेगा ब्लॉक है, उसकी वजह से लेट हो रही हैं ट्रेनें। महत्वपूर्ण अपडेट दे दिया, बाकी चलते चौक की तरफ। दोस्तों कटरा के मुख्य चौक पे आ गया हूँ मैं, श्रीधर चौक पे। सुबह देख लो ज़बरदस्त भारी भीड़, शोर शराबा देखने को मिल रहा है। कूड़े का ढेर अभी भी वैसे के वैसे लगे हुए हैं जी। कूड़े का अंबार जैसे था वैसे ही है अभी, कोई इसमें कोई परिवर्तन नहीं है। हड़ताल अभी भी कंटिन्यू है, ठीक है जी। कोई सफाई कर्मचारी इस समय दिखाई नहीं दे रहा। बाकी हम लोग बात करते हैं अपने अपडेट पर, ठीक है। धूप निकल आई है, मौसम साफ बना रहेगा दिन में आज, और उसके बारे में बात करेंगे। भीड़ बहुत है जी, आज वीकेंड है और वीकेंड पर ज़बरदस्त भीड़ इस समय देखने को मिलेगी। आगे से थोड़ा दृश्य दिखाते हैं, उसके बाद चलेंगे आगे वेदर अपडेट देने के लिए देवी पार्क में। ये बस आ गई अमृतसर जाने वाली, कटरा से अमृतसर डेली सर्विस, ठीक है जी। चलते हैं आगे। तो ये बस लगी हुई है पंजाब की, लुधियाना जाने वाली। और मैं आपको अपडेट दे दिया कटरा चौक से। अभी देवी पार्क चलते हैं थोड़ी देर में। अभी देखो कूड़े की स्थिति वैसी की वैसी है। अभी कूड़ा साइड में कर दिया, कूड़े का अभी भी बहुत ज़बरदस्त ढेर लगा हुआ है, देख लो सामने। और भी दृश्य दिखाता हूँ आपको। अभी भी अंबार लगे हुए हैं जी। चौक के दृश्य दिखा रहा हूँ। चौक पे ये हाल है, देखो पूरा आगे क्या हाल होगा, ठीक है। ये बस खड़ी हुई है अमृतसर जाने वाली, पंजाब रोडवेज की दूसरी बस है ये। तो दोस्तों गंदगी का आलम, ये बाणगंगा रोड के दृश्य दिखा रहा हूँ। पूरा गटर बंद कर दिया, नाला पूरा भर दिया गंदगी से इन्होंने, कूड़ा ही कूड़ा हर तरफ। ये हाल है यहाँ का लोगों का, देखो जी। पूरा भर दिया, पूरा गटर था कि पानी बारिश हो जाए तो पूरा नाला वगैरह सब पानी सड़कों में बहेगा। गंदगी का ज़बरदस्त आलम है जी, कोई कहते वाला नहीं, कोई सुनने वाला नहीं। तो भाई लोगों को वेदर अपडेट देने के लिए मैं आपको लेके आ गया हूँ अब देवी पार्क में। त्रिकुटा पर्वत पे देखो धूप निकल चुकी है जी अच्छी खासी, ठीक है। कोई बादलों की आवाजाही नहीं है, दोपहर बाद होगी थोड़ी बहुत। फिलहाल आप दृश्य देखो, सामने बाणगंगा रेलवे ब्रिज भी दिखाई दे रहा है स्पष्ट रूप से, देखो। यही वो ब्रिज है जो आगे ट्रेन से, जिससे ट्रेन होके सीधा श्रीनगर की तरफ प्रस्थान करती है। आगे चलते हैं, देख लो दोस्तों त्रिकुटा पर्वत का शानदार नज़ारा।
सुबह सुबह की धूप, सुबह सुबह का खूबसूरत मौसम। सामने तारागुड़ मार्ग देखो, तारागुड़ मार्ग पे थोड़ी सी भीड़ दिखाई दे रही है जी। मैंने आपको बताया ना अभी चौक से अच्छी खासी संख्या रहने वाली है, तो आज यहाँ भी थोड़ी बहुत भीड़ दिखाई दे रही है। लोग हैं आज तारागुड़ मार्ग से जो आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। ठीक है जी, यहाँ से आपको RFID कार्ड की सुविधा ही प्राप्त होती है तारागुड़ मार्ग से। आप जब मर्जी आओ यहाँ पे, अगर आप पे पर्ची है ऑनलाइन ना, तो जब मर्जी आके 24 आवर यहाँ पे आप RFID कार्ड प्राप्त कर सकते हो। ठीक है जी, जानकारी दे दी मैंने आपको। मौसम लगभग ऐसा ही बना रहेगा, 23 डिग्री के करीब तापमान है। दिन में गर्मी बढ़ेगी। यात्रा मार्ग से अगर आप दिन में यात्रा कर रहे हो अर्धकुआई तक, आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। थोड़ा लिक्विड वगैरह लेते रहना, बस ज़्यादा कुछ नहीं करना। स्नैक्स वगैरह, नमकीन वगैरह अपने पास रखो और कोशिश करें कि अपना जो ORS का घोल, नमक चीनी का घोल अपने साथ तैयार रखो, ताकि कोई परेशानी हो तो उसको ग्रहण करते रहोगे, यात्रा आराम से हो जाएगी। मेन तो दिक्कत आएगी पसीना लूज़ होने से। पसीना ज़्यादा निकलेगा ना तो परेशानी की स्थिति बन सकती है। वैसे कोई डरने वाली बात नहीं है। ठीक है जी, हो गया बेहतर अपडेट। चलते हैं अब सीधा दर्शनी डोडी पे। दोस्तों मैं आपको लेके आ चुका हूँ दर्शनी द्वार के सामने। आप देख लो स्वागतम द्वार पे, यहाँ पे देख लो अच्छी खासी लंबी लाइन लग चुकी है जी। अभी सुबह के 7 बजने में अभी 10 मिनट है। अभी सुबह ही देखो काफ़ी ज़बरदस्त लंबी लाइन यहाँ पे देखने को मिल रही है। ठीक है, भीड़ का मैंने अंदाज़ा आपको बता ही दिया था, ज़बरदस्त भीड़ रहेगी। वीकेंड है, वीकेंड की वजह से ज़बरदस्त भीड़ है। और ये नहीं कि नीचे से लाइन जा रही है, आगे से दिखाता हूँ 1 मिनट आपको। ठीक है दोस्तों, मैं लाइन दिखा दी लंबी, और ये देखो लाइन यहाँ से होती हुई अब ये ऊपर जा रही है। पहले ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे जाएगी, वहाँ से जो क्यू मैनेजमेंट सिस्टम है ना, वहाँ से तो यात्रियों को गुजारा जाएगा और फिर आगे यहाँ से चेकिंग करा के यात्री सीधा आगे प्रस्थान करेंगे माता वैष्णो देवी दर्शन प्राप्त करने। देखो वो बहुत भारी संख्या है महिलाओं की, बड़ी संख्या में महिलाएं भी आज यहाँ पहुँची हुई हैं और हमेशा की तरह और खुशी खुशी माता रानी के दर्शनों की तरफ प्रस्थान करती हुई सभी भक्त माता रानी के दिखाई दे रहे हैं। ज़बरदस्त भीड़, भारी भयंकर रश इसमें देखने को मिल रहा है जी। ठीक है जी, महत्वपूर्ण अपडेट मैंने दे दिया। वीकेंड है, वीकेंड पे ज़बरदस्त भीड़ रहने वाली है। ये नज़ारा आपको कल भी देखने को मिलेगा और आज भी ऐसी लगभग पूरा दिन ऐसी स्थितियाँ देखने को मिलेंगी। ठीक है जी, अभी तो स्टार्ट है, दिन में ज़बरदस्त भीड़ होगी यहाँ पे। ये तो हो गया महत्वपूर्ण अपडेट यात्री संख्या का। अब बात कर लेते हैं सुविधाओं के बारे में। ठीक है जी, चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं सुविधाओं की। सुविधाएँ आपको मैंने बता दिया। हेलीकॉप्टर, मौसम साफ़ है तो हेलीकॉप्टर लगातार सुबह से उड़ानें भरनी आरंभ हो चुकी है। हेलीकॉप्टर की धूप तेज़ खिली रहेगी पूरा दिन। बाकी घोड़ा पिट्ठू पालकी हेलीकॉप्टर की सुविधा भी निरंतर प्राप्त हो रही है। रोड पे भी आपको आराम से मिल जाएगा भवन पे। बस आप पे बशर्ते ये है कि आप पे ऑनलाइन टिकट होनी चाहिए। ऑफलाइन में बहुत लंबी लंबी कतारें देखने को मिलेंगी, तो ऑफलाइन टिकट है रोड पे की तो आराम से यात्रा हो जाएगी। बैटरी की सुविधा भी आराम से चल रही है, उसमें भी कोई रुकावट नहीं है। ठीक है जी, महत्वपूर्ण अपडेट, महत्वपूर्ण जानकारी सभी मैंने आपको दे दी है और दृश्य भी दिखा दिए, ताज़ा दृश्य। ठीक है, बाकी जो भी जानकारी होगी, जो भी अपडेट होगा महत्वपूर्ण, अगर कोई दिन में मौसम में बड़ा परिवर्तन होता है तो शॉर्ट वीडियो के माध्यम से आपको बताने की कोशिश करेंगे। फिलहाल आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। जो भी अपडेट थे, अगर कोई महत्वपूर्ण अपडेट होगा तो अन्य वीडियो के द्वारा आपको ज़रूर बताएंगे। आज की फ़िलहाल इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। जय माता दी। कल एक नए अपडेट में आपसे दोबारा जुड़ेंगे।